So coming back to the technology, I'm talking about light board videos. Okay, मेरे और कैमरा के बीच कुछ है और वो है एक ग्लास. So I'm writing on the glass. Hello everyone, I Dinesh Girav welcome you all once again to the Career Search. आज का जो वीडियो होने वाला है वो काफी डिफरेंट है. अभी तक मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं उससे काफी अलग ये वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ. और इसका रीजन है जो टेक्नोलॉजी मैं यूज कर रहा हूँ इस वीडियो बनाने के लिए वो अभी तक जो भी टेक्नोलॉजी मैंने यूज की थी उससे काफी अलग है. तो लेट मी गिव यू द बैकग्राउंड एग्जैक्टली क्या हुआ पिछले कई दिन मार्च महीने से जब से कोविड का सिचुएशन चालू हुआ और लॉकडाउन हुआ. व्हाट हैपेंड आफ्टर दिस, जैसे कि आप सबको पता है मैं एक इंजीनियरिंग टीचर हूँ और जब से लॉकडाउन शुरू हुआ है सिर्फ इंजीनियरिंग नहीं बल्कि स्कूल और जितने भी सारी टीचिंग फ्रेटर्निटी है सारी टीचिंग फ्रेटर्निटी ऑनलाइन टीचिंग की ओर मुड़ गई बिकॉज देयर वाज नो अदर अल्टरनेटिव इन फैक्ट राइट. सो एवरीबॉडी ट्राइड इन देयर ओन वे टू कम अप विद देयर यूनिक मेथड ऑफ टीचिंग. बहुत सारे वीडियोज आपने भी देखे रहेंगे, बहुत सारे न्यूज में भी आपने देखा रहेगा कैसे अलग अलग टीचर्स अलग अलग टेक्नोलॉजी यूज करके ये कोशिश कर रहे थे कि वो बच्चों को काफी अच्छी तरह से सिखा सके. ओके, तो आई वॉज इट वॉज नो डिफरेंट फॉर मी एज वेल. सो राइट फ्रॉम द बिगिनिंग आई वॉज ऑल्सो गोइंग थ्रू डिफरेंट थिंग्स दैट आई कैन इनकॉर्पोरेट इन माई टीचिंग, डिफरेंट टेक्नोलॉजी आई कैन इनकॉर्पोरेट इन माई टीचिंग एंड मेक टीचिंग एज इंटरेस्टिंग एज पॉसिबल. व्हेन आई एम सेइंग टीचिंग इट इज आई एम मेनली रेफरिंग टू द ऑनलाइन टीचिंग राइट. सो देन एवरीबडी स्टार्टेड यूजिंग गूगल मीट एंड देन द फर्स्ट टाइम आई रिमेंबर इन द मंथ ऑफ मार्च आई स्टार्टेड यूजिंग हैंग आउट एंड देन ऑब्वियसली migrated to Google Meet and then the Zoom revolutionized the entire thing. So we started using Zoom and again the web, the Google Meet. Now the thing is, if you remember on my channel I also had there was one unboxing video of graphic tablet which I uploaded. So that was also part of making teaching more interesting. So I bought one graphic tablet so that I can use that graphic tablet along with some software applications like Whiteboard hai ya aur bhi kai applications hai. So those are even in the Zoom as well. So you have that feature of pulling a whiteboard in the Zoom or in the Google Meet and you can write it on it. So for writing purpose I bought this graphic tablet but I did not find it that interesting. And in fact the way you write on the graphic tablet is completely different. That doesn't resemble at all to your normal handwriting. तो कुछ अलग करने की सोचा, मैं सोच रहा था कि क्या और अलग किया जा सकता है, कैसे अलग किया जा सकता है. तो आई स्टम्बल अपॉन वीडियो इन द मंथ ऑफ से अप्रैल इन विच दिस लाइट बोर्ड टेक्नोलॉजी वाज डिस्क्राइब्ड एंड इट वाज अ डीआईवाई वीडियो डू इट योरसेल्फ काइंड ऑफ अ वीडियो इन विच द पर्सन हैड डेवलप्ड अ लाइट बोर्ड एंड दैट लाइट बोर्ड वॉज सिंपली वेरी वेरी अट्रैक्टिव राइट. There could be a debate between many teachers like whether to follow the traditional chalk and duster kind of technique or whether to follow advanced technique using PPT or online any online platform and then inserting PPTs there and using graphic tablet. So there could be a debate between the two. There are pros and cons of different techniques. So I tried to incorporate all the different things together and I tried to analyze how exactly I'm trying to analyze how exactly this kind of videos perform. So coming back to the technology, I'm talking about light board videos. Okay, so what you can see, since I'm shooting it on a DSLR camera here, you are not able to exactly see what is there in front of me. You can see me talking to the camera in front of the camera, but mere aur camera ke beech kuch hai aur wo hai एक ग्लास. सो आई एम राइटिंग ऑन द ग्लास. सो दिस इज अ सर्कल विच आई हैव ड्रॉन इट ऑन द ग्लास विच इज देयर इन बिटवीन यू एंड मी. सो इट इज जस्ट लाइक अ लेयर इन अ वीडियो एडिटिंग
you might have seen different animations or different techniques in which they put a layer, the transparent layer, in front of the main layer, the main person who is delivering a lecture, and they play with the animation. The similar kind of effect here you can see using lightboard technology. The video editing, you might have seen different animations or different techniques in which they put a layer, the transparent layer, in front of the main layer, the main person who is delivering a lecture, and they play with the animation. The similar kind of effect here you can see using lightboard technology. Now this lightboard technology is not that it's very costly. If you buy such lightboards, now let me write here. So this is a lightboard. Okay. Now if you try to buy such board from companies those who are manufacturing, it may cost you more. But this is a very, very simple technology which you can even make it at home. Now this is what exactly I have done, and I'm still exploring. This is the very first time I'm recording on the light board which I have made. Okay, so that this light board is totally homemade, do-it-yourself kind of DIY stuff. So I'm first time I'm recording. So you can say that I'm also exploring this technology. Now this light board is a very simple board which is made up of plexiglass or acrylic board which we see. Now let me tell you how exactly the placement of different things here. So light board technology mein ek ye raha aapka camera aur jo mere samne hai in fact, aur mere aur camera ke beech mein ye ho gaya aapka glass. Okay. और मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो मेरे और कैमरा के बीच में ये एक ग्लास है, और ये जो ग्लास है ये आइदर यू कैन हैव अ प्लेक्सी ग्लास और यू कैन हैव एक्चुअल ग्लास, और मैं कैमरा में रिकॉर्ड कर रहा हूँ, और कैमरा जब रिकॉर्ड कर रहा है तो मेरे पीछे जो है ये पूरा ब्लैक पर्दा लगा हुआ है, इट्स अ ब्लैक बैकड्रॉप. And this is camera, और ये रहा आपका glass. Now ये जो मैं लिख रहा हूं, ये जो pen आप देख रहे हो, ये pen है neon pen. तो मैं आपके लिए ये जो glass है, ये glass किस प्रकार से आपको बनाना है वो बताता हूं, या फिर कैसे होता है light board technology में वो बताता हूं. ये जो light board है वो एक glass से बना हुआ है, और जहाँ की ये जो बोर्ड लाइट बोर्ड में यूज कर रहा हूँ वो है प्लेक्सी ग्लास का, मतलब जो एक्रेलिक ग्लास है उसका लाइट बोर्ड बना हुआ है. और लाइट बोर्ड के लिए जब आप ग्लास सिलेक्ट करते हो तो थोड़ा सा थिकर ग्लास आपको लेनी है. इसका कारण ये है कि इसके चारों ओर से एलईडी स्ट्रिप लगा हुआ है, वाइट एलईडी स्ट्रिप लगा हुआ है, और ऑब्वियसली और मैंने उसके चारों ओर से एलईडी स्ट्रिप लगा के उसको एक ब्लैक टेप से कवर किया हुआ है. तो ऑब्वियसली मैं जब ऑन करता हूँ तो जो ग्लास का एज है वो ग्लास के एज से सारे एलईडी का जो लाइट है चारों ओर, जो एलईडी मैंने घुमाई है एलईडी स्ट्रिप, उसका लाइट जो है वो अंदर चला जाता है, ग्लास के अंदर चला जाता है. और जब मैं किसी नियॉन मार्कर से यहाँ पे लिखता हूँ, ये नियॉन मार्कर है, तो मैं जो भी आप जो दिख रहे हो मैं नियॉन मार्कर से लिखा हुआ है, और ये नियॉन मार्कर से जब आप यहाँ पे लिखते हो तो जो अंदर का लाइट है वो डिस्पर्स होके बाहर आ जाता है. और नियॉन मार्कर अगर आप दूसरे भी पेंस यूज कर सकते हो, लेकिन उसका इफेक्ट सिंपल मार्कर आप यूज किया तो उसका इफेक्ट इतना अच्छा नहीं आएगा जितना नियॉन मार्कर आपको इतना इफेक्ट अच्छे से इफेक्ट दे सकते हैं. तो ये रहा एक बेसिक टेक्नोलॉजी का ओवरव्यू कि एग्जैक्टली लाइट बोर्ड्स कैसे काम करते हैं. मुझे लगता है कि बहुत ही अट्रैक्टिव आपको ये जो मैं ड्रॉ किया था बोर्ड पे वो बहुत ही अट्रैक्टिव लगता होगा. और ये पूछने के लिए सिंस इट इज अ मार्कर, यू डोंट हैव टू पुट मच एफर्ट्स वेल clearing the glass. You just have to take some smooth cloth. Now I'm using this sponge to clear this glass. So once you clear it, everything is transparent back again. तो ये रहा light board technology. मेरे पीछे जो green backdrop, sorry, जो black backdrop जो लगा हुआ है वो बहुत ही important है. कुछ lights है जो मेरे चेहरे पे आ रहे हैं, और मैंने इस तरह से लाइट को सेट किया है, दो लाइट्स यहाँ पे लगे हुए हैं, इस तरह से लाइट को सेट किया है कि वो लाइट्स सिर्फ मुझे इल्यूमिनेट करें,
मुझ पर वो लाइट्स गिरे और ताकि कैमरा मुझे कैप्चर कर पाए। पीछे जो ब्लैक बैकड्रॉप है, मैंने ये कोशिश की है कि उस पर लाइट ना गिरे, ताकि अगर उस पर लाइट गिरते हैं तो कैमरा में वो पकड़ में आएगा और आपका जो बैकड्रॉप है वो जैसे प्लेन यहाँ पे दिख रहा है वैसे प्लेन नहीं दिखेगा। आने वाले वीडियोज में हम देखेंगे कि एग्जैक्टली आप भी कैसे इस तरह का लाइट बोर्ड बना सकते हैं, क्या सेटिंग्स होनी चाहिए आपकी वीडियो की, क्या होने लाइटिंग की सेटिंग्स क्या होनी चाहिए, कौन सी तरह का एग्जैक्टली ग्लास, कितने साइज का आपको ग्लास लेना है, कौन सी एलईडी स्ट्रिप्स यूज करनी है, और फिर ये ग्लास जो है वो ग्लास उसको एक स्टैंड मिलने के लिए वो स्टैंड कैसे बनाना है। तो ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे आने वाले वीडियो में। अगर आपको ये टेक्नोलॉजी अच्छी लगी हो और इस तरह से वीडियो आप भी बनाना चाहते हो तो आप घर पे इस तरह का बोर्ड जरूर बनाइएगा। इट डजंट कॉस्ट यू मच। इनफैक्ट जो मेरा बोर्ड है वो 5x4 का है, मतलब 5 feet by 4 feet, इट्स अ ह्यूज बोर्ड, बट आई डोंट थिंक दिस इज रिक्वायर्ड। इवन हाफ द साइज, इसका जो आधा साइज है उस आधे साइज में आप अच्छे तरीके से वीडियोस बना सकते हो। और मैं एक बात कहूंगा कि ये लाइट बोर्ड जो मैथमेटिक्स के टीचर है उनके लिए हमेशा प्रॉब्लम ये रहता है कि उनको प्रोजेक्शन, एक तो प्रोजेक्शन में प्रॉब्लम आती है, मतलब स्लाइड दिखाया तो भी मैथमेटिक्स में आप स्लाइड भी नहीं दिखा सकते हो। आज से लिख के जब मैथ्स आप पढ़ाते हो तो दैट इज मोर अट्रैक्टिव एंड दैट ड्रैग्स अट्रैक्शन ऑफ द स्टूडेंट्स। तो स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट अपडेट्स। अगले वीडियो में हम जरूर देखेंगे कि कैसे बनाया जाएगा ये बोर्ड और आपको मैं जरूर गाइड करूंगा। थैंक यू सो मच। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। थैंक यू।